हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू टेस्टी एंड हेल्दी रेसिपीज़। आज हम मूंग दाल से टेस्टी हेल्दी एक ऐसा नाश्ता बनाएंगे जिसे आप बच्चों के टिफ़िन में भी रख सकते हैं। और इसके कॉम्बिनेशन में हम एक टमाटर से चटनी बनाएंगे जो आपको बेहद पसंद आएगी। चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने धुली हुई मूंग दाल ली है 1 कटोरी, और इसे हमने वॉश करके 2 से 3 घंटे भिगाने के बाद में इसे बिना पानी डाले हुए ग्राइंड कर लिया है। वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए हमने पहले से ही तैयारी करके रखी है। तो अब हम सबसे पहले चटनी बनाएंगे। उसके लिए एक पैन में हमने 2 टीस्पून ऑयल डाला है। ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम उसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून सफ़ेद उड़द दाल और 2 साबित लाल मिर्च और 1 प्याज जिसे हमने स्लाइस में कट करके रखा है, ये देखिए। और इसके साथ में ही अब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक जिसे हमने बहुत छोटे पीसेस में काट के रखा है। तो अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। हम इन्हें कच्चा नहीं रखेंगे। थोड़ा सा फ्राई करने के बाद में हमने इसमें 2 मीडियम साइज़ के टमाटर काट के डाल दिए हैं। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और ये सारी चीज़ें जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। हमने पूरी चटनी के टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक को ऐड कर दिया है। नमक डालने से बहुत ही जल्दी टमाटर भी सॉफ्ट हो जाते हैं और बाकी चीज़ें भी। तो इन्हें अब हम ढक के पानी डाल के ढक के 2 से 3 मिनट पकने देंगे। गैस की फ्लेम को स्लो कर देंगे। 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। अब हम चेक कर लेंगे। ये देखिए, ये सारी चीज़ें सॉफ्ट हो चुकी हैं। तो अब हम इन्हें गैस बंद कर देंगे और ठंडा होने के बाद में ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, हमने ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसके ऊपर तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए हमने एक पैन में 1 टीस्पून ऑयल गरम किया है और अब हम उसमें हाफ़ टी स्पून राई को डाल देंगे और फिर कड़ी पत्ता को डाल देंगे। तड़का बनकर तैयार है। तो अब हम इस तड़के को चटनी के ऊपर डाल देंगे। ये देखिए, बहुत ही टेस्टी चटपटी चटनी बनकर तैयार है। तो अब हम इसे साइड में रखेंगे। चलिए अब बैटर को देख लेते हैं। तो ये देखिए, बैटर को अब हम फेंट लेंगे 2 से 3 मिनट कंटिन्यूअस एक ही डायरेक्शन में फेंट लेंगे ताकि ये थोड़ा सा फूल जाए। तो इसे हमने फेंट लिया है, आप देख सकते हैं। दाल को हमने फेंट लिया है। तो अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हमने 1 टीस्पून लाल मिर्च को ऐड किया है और 1/4 टीस्पून हल्दी, नमक स्वादानुसार, और इसमें चटपटा टेस्ट लाने के लिए 1 टीस्पून चाट मसाला को ऐड करेंगे। और फिर हम इसमें हरा धनिया को ऐड करेंगे। और अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से फेंटते हुए ही हम सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे ताकि जो इसका फ्लफीनेस है वो कांस्टेंट रहे। तो हमें बैटर की कंसिस्टेंसी गाढ़ी लग रही थी, इसलिए हमने हाफ़ कप जितना पानी ऐड किया है। तो अब हम इस बैटर में तड़का लगाएंगे ताकि इसमें टेस्ट बढ़ जाए। तो हमने तड़का लगाने के लिए एक पैन को गैस पर रखा है और उसमें 1 टीस्पून ऑयल गरम किया है। ऑयल गरम हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून राई को ऐड करेंगे और फिर हम इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च को ऐड करेंगे। हरी मिर्च को फ्राई करते हुए ऐड करेंगे ताकि वह तीखी ना लगे और टेस्ट भी बढ़ जाए। कड़ी पत्ता को काट कर डाल देंगे। अब इन्हें थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे और फिर हम इसमें ऐड करेंगे 1 प्याज बारीक कटा हुआ। प्याज को डालना ऑप्शनल है और प्याज को आप बिना फ्राई किए हुए भी ऐड कर सकते हैं। अब प्याज को डालने के बाद में इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, कच्चा नहीं रखेंगे। तो ये देखिए, प्याज भी फ्राई हो चुका है। अब हम इस तड़के को बैटर में डाल देंगे। अब हम इसे अच्छे से
मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को। ये देखिए कितना टेस्टी बैटर बनकर तैयार हुआ है। आप चाहें तो इसमें कोई और वेजीज़ भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन अभी मेरे पास बाकी वेजीज़ अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैंने इसे इस तरह से बनाया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून बेकिंग सोडा और इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डाल देंगे और फिर हम इसे मिक्स कर लेंगे। आप देखेंगे कि बैटर कितना फूलने लगा है पॉट में ही। ये देखिए कितना हेल्दी हम नाश्ता बना रहे हैं। तो बैटर बनकर तो तैयार है, तो चलिए हम इसे तड़के पैन में बनाएंगे। आप चाहें तो इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं। तो हमने सबसे पहले इसमें 1 टीस्पून ऑयल डाला है और अब हमने इसमें सफ़ेद तिल को डाला है। सफ़ेद तिल हमारी हेल्थ के लिए बेनिफिशियल है और इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो अब हम इसमें बैटर को डाल देंगे और इसे हम ज़्यादा नहीं फैलाएंगे। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखेंगे, फुल फ्लेम नहीं रखेंगे, नहीं तो ये अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो ये देखिए हमने इसे थोड़ा सा फैला लिया है। तो अब हम इसे ढक देंगे 2 से 3 मिनट, ताकि ये अंदर से भी पक जाए। 2 से 3 मिनट हो चुके हैं, हमने ढक्कन हटा लिया है। अब हम उसके ऊपर ऑयल डाल देंगे और फिर हम इसे पलट लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा नाश्ता बना है, कितना अच्छा कलर आया है। तो इसे अब नीचे से भी हम इसी तरह से पका लेंगे, उलटते पलटते हुए दोनों तरफ से हम इसे क्रिस्पी कर लेंगे। आप देख सकते हैं इसका कलर टेक्सचर कितना अच्छा आया है। आप इसे एनी टाइम बनाकर एंजॉय कर सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन में भी रख सकते हैं। और मूंग दाल में तो वैसे भी प्रोटीन बहुत होता है, तो आप इस रेसिपी को बच्चों के टिफ़िन में ज़रूर दें। 100% गारंटी बच्चे ख़त्म करके ही आएंगे। ये देखिए हमने इसे बना दिया है। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। ये देखिए हमने इसे सर्व कर लिया है। आपने देखा ना, ये जितना ही टेस्टी है उतना ही हेल्दी भी है, क्योंकि हमने इसे मूंग दाल से बनाया है जो प्रोटीन से भरपूर होती है, और इसे बिना ऑयल के बनाया है, कम से कम ऑयल में बनाया है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें।